तख्तपड़ी जंगल की बहाली की मुहिम का आगाज किया जा रहा है। 27 जुलाई को 2 लाख से जायद पौधों की शजरकारी की जाएगी। प्लांट फॉर पाकिस्तान मुहिम के तहत हुकूमत पंजाब निजी सोसाइटी के तावन से 27 जुलाई को तख्तपड़ी जंगल की बहाली के लिए 2 लाख पौधे लगाएगी। 1 लाख सीड बॉल्स को मिट्टी में बोकर कुदरती तरीके से पौधों को उगाया जाएगा।